आमच्या यूट्यूब चॅनल वरील पी व्ही एल पंढरी वार्ता या न्यूज ला सबस्क्राईब करा आणि शेजारी बेल आयकॉन वर क्लिक करा गर्व विर्व नाही मला हिंदू असल्याचा गर्व विर्व नाही मला मी हिंदू असल्याचा माझ मला हिंदू असल्याचा वक्फ बोर्ड कायदा रद्द करा या मागणीसाठी काल सोलापुरात हिंदू जन आक्रोश मोर्चा व सभा झाली या सभेत बोलताना हैदराबादचे आमदार टी राजा सिंह यांनी पुण्यातील कुख्यात गुंड शरद मोहोळच्या हत्येबाबत खळबळजनक विधान केले असून शरद मोहोळ हा माझा खूप चांगला मित्र होता तसेच तो एक खरा हिंदुत्ववादी नेता होता मात्र काही हिंदुत्वाला विरोध करणाऱ्या त्याचा खून केला व्यासपीठावर भाषण करताना शरद भाऊंसाठी प्रार्थना करा असं आवाहन देखील त्यांनी केलं शरद मोहोळ यांनी आपले आयुष्य गोरक्षणासाठी वाहून घेतले देशा होते शरद मोहल हत्या केली असं सांगत शरद मोहल्ला श्रद्धांजली अर्पण की बात आई तो एक बहुत ही अफसोस घटना सुनने को मिली है कल का मेरा प्रोग्राम था सासवाड़ा में आज रात को मैं निकलने वाला था सासवाड़ा में मुझे पता चला कि हमारे दोस्त की हत्या कर दी गई जो शरद भाव जी है वो की एक धर्म सभा को हम लोगों ने संबोधित किया था शिरडी के श्रीरामपुर में वो इंसान जो अपना पूरा जीवन देश के प्रति धर्म के प्रति गौ रक्षा में बिता दिया वो इंसान जिसने जेल में एक आतंकवादी को उसकी सबक सिखाकर उसको वहीं पर बहादुर हुरों के पास पहुंचा दिया था वो हमारे शरद भाऊ को उनका कल मर्डर कर दिया गया वो जो शरद भाव की जो धर्म पत्नी है वो भी एक हिंदूवादी है वो भी आज इस मंच पर आने वाले थी उनका भी मान सम्मान का कार्यक्रम था हम सब लोग मिलकर शरद भाव की आत्मा को शांति के लिए प्रार्थना करना है और तुलजा भवानी माता से प्रार्थना करना है कि हे मां शरद भाव को अपनी चरण में जगह दे दे और फिर से इस दुनिया में भेजो क्योंकि उनका जो काम था हिंदुओं के प्रति वो और भी आगे काम कर सके फिर कोई ना कोई किसी के भी घर में उनको फिर से जन्म दे ये हमारी हमें मां से प्रार्थना करना है इतिहास गवाह है मेरे भाइयों इतिहास गवाह है कि हमारे हिंदुओं को तो हमारे हिंदुओं ने ही लूटा है दुश्मन तो दिखता है लेकिन वो दुश्मन को हम कैसे पहचाने जो भगवा पहनकर पीछे चाकू लेकर खड़ा होता है ऐसे गद्दारों को हमें पहचानना है मेरे भाइयों, और खास करके ऐसे नेताओं को हमें पहचानना है जब जब हिंदुओं को और हिंदू कार्यकर्ताओं पर कठिनाई आती है जो नेता घर में चुप जाता है उसको सबक आप सब लोग मिलकर सिखाना है मेरे भाइयों